पावन बाणी जप जी साहिब इस पावन बाणी के बारे में जो विचार है फर्स्ट है पहली उसमें एक प्रश्न है मेरा मानना है कि अगर आपको सही प्रश्न का पता है तो आप जो उत्तर जानना चाहते हैं जो आंसर जानना चाहते हैं उसके बारे में काफी कुछ समझ जाएंगे इफ यू नो द क्वेश्चन प्रॉपरली यू understand द क्वेश्चन प्रॉपरली प्रश्न को आपने समझा है यू हैव हाफ ऑफ द आंसर गुरु नानक देव पातशाह जी जपजी साहब जी की बाणी में एक प्रश्न करते हैं जिज्ञासा उत्पन्न होगी वो प्रश्न कौन सा है एक ही प्रश्न है मनुष्य के सामने केवल एक ही प्रश्न है तमाम धर्म ग्रंथ जितने भी इस दुनिया में हैं उनका एक ही प्रश्न है अगर उस प्रश्न को जान लिया जाए तो गुरु नानक देव जी कहते हैं आपने अपने कदम धर्म के रास्ते पर रख लिए हैं अपने अंदर गहरा जाके देखना कि प्रश्न मेरा अपना है या उधारा लिया हुआ है इसके लिए आपको गहरे ध्यान में उतरना पड़ेगा कि प्रश्न मेरा है या सुन वा आख है, के वड़ है। सुन सुन के सभी कहते हैं परमात्मा वाहे बहुत बड़ा है क्या आपने देखा है प्रश्न की जानकारी अपने प्रश्न की जानकारी प्रश्न गुरु नानक पातशाह जी गुरु नानक देव जी समूह जगत के सामने ये रखते हैं कि केव सचियारा हुई है कैसे सचियार हुआ जा सकता है ट्रुथफुलनेस केव कूड़ा है टुट पाल कूड़ की जो दीवार है उसको कैसे तोड़ा जा सकता है ये प्रश्न है और सतगुर कहते हैं कि सोचे सोच ना हो वही जे सोची लाख बार जब तक आप सोचते रहेंगे एक जगह बैठकर हजारों लाखों बार सोचते रहिए आप उसके बारे में नहीं सोच पाएंगे आपकी सोच में वो नहीं समा पाएगा सोच मीन्स पैराडाइम आपकी सोच बनी कैसे उसका आधार क्या है कहते हैं इफ यू डोंट चेंज योर थिंकिंग यू विल रिसाइकल योर ओन एक्सपीरियंस आपको बदलना पड़ेगा क्या बदलना है अपनी सोच और सोच के आधार क्या है मेरी कुछ मान्यताएं हैं मेरे कुछ कॉन्सेप्ट हैं, मेरी कुछ वैल्यूज हैं मेरा अपना स्वभाव है और उसी स्वभाव के साथ मैं अपने वाहेगुरु को जानना चाहता हूँ सतगुरु कहते हैं सचियार कैसे होगा फाउंडेशन में आपकी गहराई में तो कूड़ यार बैठा है छल कपट बैठा है वहां पे और कहते हैं कि उस सच को जान लें कैसे जानेंगे यू आर रिस्पॉन्सिबल यू हैव टू बी ट्रूथफुल सोचे सोच न हो वही ये सोची बार बाई थिंकिंग ही कांट बी रिड्यूस्ड टू अ थॉट इवन यू थिंक हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड ऑफ द टाइम्स हजारों लाखों बार सोचते रहिए अपनी सोच को देखिए एक चम्मच की तरह है और वाहे गुरु एक सागर की तरह है तू दरियाओ सब तुझ ही माँ है और मैं अपनी चम्मच में पूरे सागर को डालना चाहता हूं बड़ा ईमानदारी की जरूरत है यहां पे गुरु नानक का धर्म कोई कल्पना नहीं है कल्पना नहीं है देर इज नो इमेजिनेशन इट्स टॉकिंग अबाउट द ट्रूथ फैक्ट बंदे खोज दिल हर रोज ना फिर परेशानी माहे अपने आप को खोज तो ले अपने आप को खोजना अपना विचार विचार मीन्स आपकी सुरत आपका मन उसी को तो सिख कहा गया शब्द गुरु सुरत तो चेला चेला कौन है सिख कौन है सुरत है जो आपके अंदर सोच का एक घेरा बना हुआ है पैराडाइम उस घेरे से आप वाणी को समझना चाहते हैं गुरु नानक देव जी कहते नहीं होगा आपका भरम है ये सोच है सोच ना हो गई नहीं होगा लाखों बार आप ट्राई कर सकते हैं पर प्रश्न क्या है कि वो सचियारा हुई है कैसे मैं सचियार बनूं सच के रास्ते पर मेरा पहला कदम कब टिकेगा के वह कूड़े टूटे पाल सच को समझना सच को समझना गुरु नानक देव जी कहते हैं जो आप बोलते हैं और जो आप सोचते हैं वट यू थिंक एंड वट यू स्पीक उन दोनों में अगर अंतर है देर इज ए डिस्टेंस देन यू आर नॉट सच यार एंड द बेस ऑफ दिस पैराडाइम इज द कूट सो पहले प्रश्न को समझिए और फिर गुरबाणी से आंसर उत्तर को खोजने का अभ्यास कीजिए वी विल बी कंटिन्यू